हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम करने जा रहे हैं FND W40 हाई फिडेलिटी ब्लूटूथ स्पीकर का साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा। एंड फ्रेंड्स, मैं इसके डिटेल पे फीचर्स एंड फंक्शंस के बारे में बात नहीं करूंगा। अगर आपको इसके फीचर्स एंड फंक्शंस के बारे में जानना होगा तो प्लीज़ आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। एंड फ्रेंड्स, इसका जो प्राइस है वो है 8000 रुपीज़। अगर आपको इसे परचेस करना होगा तो आप पीसी मीडिया से इसे परचेस कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का नंबर आपको दे दूंगा। सो फ्रेंड्स, अब अपने साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी घर बैठे पैसा कमाना चाहते हैं तो जरूर से आप 11wicket.com पर ज्वाइन करिए और यहाँ से बहुत सारा पैसा कमाइए। सो आप देख लीजिए, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ इसका इंटरफेस कैसा है वेबसाइट का। देख लीजिए, मैंने अपना खोल दिया है अकाउंट और मैंने अकाउंट क्रिएट कर रखा है। देख लीजिए, इसमें मैंने 125 रुपीज़ अभी तक अर्न कर लिए हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस पर ज्वाइन होते हैं तो आपको साइन अप बोनस मिलेगा 25 रुपीज़। अगर फ्रेंड्स आप लोग मेरा रेफरल कोड यूज़ करेंगे तो आपको 50 रुपीज़ और मिलेगा, यानी कि 75 रुपीज़ तो आपको इंस्टेंट मिल जाएगा। एंड फ्रेंड्स, आप फ्री में क्रिकेट लीग पर पार्टिसिपेट करके भी बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। अगर आप लोगों की क्रिकेट स्किल्स अच्छी है तो ज़रूर से आप यहाँ पे ज्वाइन करिए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और साथ में अपना रेफरल कोड भी दे दूंगा। सो ज़रूर से आप यहाँ पे लॉग इन करिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ब्लूटूथ के साथ पेयर कर देते हैं अपने फ़ोन को। तो देख लीजिए, हमने ब्लूटूथ ऑन कर दिया है और पेयरिंग स्टार्ट कर दी है। सो ये पेयर हो गया है। सो प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे, सोचता हूँ कि वो कितने मासूम। Can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in. I don't flee 'cause I believe I'll stay down for बीमार हो गया मिडिल क्लास फैमिली पर सोच रखी हाई। आज भी है याद चाचा की सुताई, पिताजी का गुस्सा उसके पीछे की दुआएं। आज भी हो तकलीफ तो माँ ही याद आए। चाचा जी और दादी भगवान के तो रूप, छाँव में रखा न लगने दी है धूप। मैंने की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया। यूट्यूब के थ्रू नया परिवार है बना लिया। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर फ्रेंड्स आपका कोई डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब फ्रेंड्स, मैं अपना एक्सपीरियंस भी आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं। फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से अगर आप लोग एक पावरफुल पोर्टेबल स्पीकर परचेज करने की सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आप इस मॉडल को परचेज कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इसका बजट कम है और जो इसका साउंड एक्सपीरियंस है वो फ्रेंड्स JBL और सोनी के हाई रेंज ब्लूटूथ स्पीकर को टक्कर दे सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स ये FND की तरफ से हाई रेंज यानी कि सबसे प्रीमियम पोर्टेबल स्पीकर है जो हमें अभी सबसे टॉप में मिलता है। एंड फ्रेंड्स, अगर हम लुकिंग की बात करें तो लुकिंग हमें इसमें
लगभग सोनी के पोर्टेबल स्पीकर यानी कि ब्लूटूथ स्पीकर की तरह हमें मिल जाती है। सो लुकिंग में तो हमें मतलब अच्छा लगा, इसकी भी जो लुकिंग है वो बहुत अच्छी लगती है। सो फ्रेंड्स, अगर मैं फाइनल वर्डिक्ट की बात करूं, आपको इसे परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, फ्रेंड्स मेरे हिसाब से डेफिनेटली आपको इसे परचेस करना चाहिए। आपको बहुत अच्छा साउंड एक्सपीरियंस मिलेगा इस पोर्टेबल स्पीकर में। अगर फ्रेंड्स आप लोगों का बजट सोनी या JBL के हाई रेंज मॉडल लेने का नहीं है तो डेफिनेटली आप इसे परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स रेडी रहिएगा, जल्दी हमारे चैनल पर इस मॉडल की बैटल ग्राउंड्स वीडियो आने वाली है JBL एंड सोनी के हाई रेंज ब्लूटूथ स्पीकर्स के साथ। सो स्टे ट्यून रहिएगा। एंड फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एंड फ्रेंड्स, आपने अगर हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।